स्वागत है हमारे ऑल इन वन सर्विस चैनल में। आप देख सकते हैं हमारे पास एक होम साउंड आया हुआ था जिसमें कुछ प्रॉब्लम है। आपको दिखा सकते हैं हम। आप देख सकते हैं ये हमारा डेड पॉइंट था जो चारों के चारों जल गया था। उसको हम चेंज करने जा रहे हैं। इसमें डेड 6,007 लगा था, उसमें हम दूसरा वाला डेड फिट करेंगे। हमारा ये डेड बारीक बारीक से निकाल रहे हैं हम, आपको दिखाएंगे। अपने सोल्डरिंग के सहायता से अच्छी तरीक़ा से इसे खोल लेना है। कोई जमा टूटे ना। ये हमारा 4 डाट था, एक फूट चुका है, ये 3 तो है, देख सकते हैं आप। अब हम इसमें 4 ऐसे भी चेंज करेंगे। 20-30 का ऐसे था, 2 हमारा 20-30 का है, 2 और 2 50 का है, 20-50 का है। इसमें हम चारों के चारों चेंज करेंगे। चारों फूट गया है। अपने सोल्डिंग की सहायता से और सोल्डिंग वायर की सहायता से चारों के चारों को पिन को सोल्डिंग तोड़ लेना है, या सोल्डिंग के पंप की सहायता से चारों को डिसोल्डिंग कर देना है अच्छे तरीक़े से। तरीक़ा से बारीक बारीक से अपने एसीओ को पिन को साफ कर लेना है। इसमें हमारा 4 तो ऐसे लगा हुआ है। इसमें मॉसफेट ऐसे लगा था, इसमें मॉसफेट ही लगाएंगे। हमने अच्छे तरीके से इसे खोल रहे हैं। डिसोल्डिंग अच्छी तरीके से हो रहा है। हमने ऐसी के पिन पर से सोल्डर को हटा चुके हैं। और ये हमारा साउंड था, अच्छी क्वालिटी का था, विदेशी मॉडल है। आप इस सोल्डिंग वायर जमर वायर के माध्यम से इसे साफ कर लेना है। आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से हमारा डिसोल्डिंग हो चुका है। और अपने बारीक बारीक से चारों ऐसी को निकाल लेना है। और ये देखिए हमारा 4 ऐसे, जैसे मैं बोला था, फूट चुका है, जल चुका है। ये चारों वैसे फूट चुका है। ये हमारा 4 ऐसे हुआ। मॉसफेट लगा हुआ था 20-30 का, इसमें हम सेम 20-30 का लगाएंगे, 20-50 का लगाएंगे, जो दूसरा है। देखिए मैं इस तरीक़ा से लगा रहा हूँ। ये हमारा ऐसे अच्छी तरीक़े से फिट हो रहा है। ये हमने 4 इसी को फिट कर चुके हैं। हमने इसे अच्छी तरीके से सोल्डिंग कर देना है बारीक बारीक से। चारों को सोल्डिंग कर लेना है, कोई भी पिन ऐसे ही ना छूटे, तो हमारा ऑडियो मिस हो जाता है और ऐसे जलने की संभावना रहती है। कोई भी पिन पर वोल्टेज ना जाए तो भी ऐसे ही उड़ सकता है। ध्यान से
इस तरीक़ा से आपको सोल्डिंग कर लेना है। अब हमारे वीडियो में बने रहिए, हम आपको पूरा फुल जानकारी देंगे। कोई भी बोर्ड आप आसानी तरीक़ा से सही कर सकते हैं। और ये देखो हमारा ये चारों का चारों ऐसे में हम सोल्डिंग कर चुके हैं। इस तरीक़ा से आपको सोल्डिंग कर लेना है। अब मैं इसमें डायोड चेंज करूँगा। ये हमारा ट्रांसफार्मर का एसी पिन है जो आउटपुट होकर आता है 12012 और 120। ये हमारा 5408 का डायोड है, इसमें हम एम्पीयर बढ़ा के लगा रहे हैं। अपने कटर के सहायता से इसे पिन को शूट कर लेना है। इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं। इस तरीक़ा से आपको बारीक बारीक चारों का चारों डायोड लगा देना है जो हमारे एसी से डीसी कन्वर्ट करता है। ये हमने चारों लगा चुके हैं, इसे सोल्डिंग भी कर देना है। इस तरीक़ा से अपने आप को डायोड को है ना सोल्डिंग कर लेना है। सोल्डिंग करने के बाद इसे हम चेक करेंगे। और इसमें अपने हम स्पीकर का वायर भी सेटिंग कर लेना है। इसका वॉल्यूम का वायर भी सेटिंग कर लेना है, हर एक पिन वाला। आप देख सकते हैं कोई भी पिन ना छूटे। ये हमारा बेस स्पीकर का पिन है, इसे सेटिंग कर रहे हैं। इसमें नेगेटिव पॉजिटिव टैग लगाना है। और ये हमारा आगे मॉनिटर का वायर है, इसको भी इसी तरीके से सेटिंग कर लेना है। और आपको हम चेक करके दिखाएंगे। आप हमारे वीडियो में बने रहिए और लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब भी करना मत भूलिएगा, नहीं तो हमारा अगला वीडियो आपके पास नहीं पहुंच पाएंगे। आप सब्सक्राइब कर देंगे तो आपके पास पहुंचेगी। आपको इस तरीक़ा से सेटिंग हमारा चीज़ से हमारा देखिए गाइस, हमारे ये ऐसी आ चुका है, लाइट भी आ चुका है। आप देख सकते हैं हमारा मोटर भी आ चुका है। आपको हम बजा के सुनाते हैं उसका ऑडियो, हमारा एसी कैसा काम कर रहा है। तो हमारा एसी अब अच्छा वर्क कर रहा है। आपके पास ऑडियो सुन सकते हैं आप।